क्या आपने कभी सोचा है कि बारिश में ये मूवी कैमरा शूट कैसे करता है जो एक बूंद पानी भी इसके लेंस पर नहीं आता? डायरेक्टर आर्यन साहब तुम बताओ, क्योंकि जनता को लगता है कि ये कैमरा के ऊपर छतरी लगा देते होंगे, लेकिन ये बात बिल्कुल गलत नहीं है। छतरी लगाते लेकिन उसमें एक आध बूंद आने के चांसेस होते हैं जो पूरे सीन की धन्नो पोत देगा। और अगर आप गौर से देखो तो कई बार लेंस पर डायरेक्ट पानी की बूंद गिरती रहती है, लेकिन वो लेंस पर रुकती नहीं। कैसे? आर्यन भैया तुम बताओ, अभी तुमने बैट्स ऑफ बॉलीवुड बनाई है, चलो तुम बैठो मैं ही बता देता हूँ। देखो, इसके लिए रेन डिफ्लेक्टर्स का इस्तेमाल किया जाता है। ये डिवाइस एक बहुत तेजी से घूमता हुआ ग्लास होता है, ऑलमोस्ट 3000 राउंड्स पर मिनट की स्पीड से घूमता हुआ। तो जैसे ही पानी इस पर गिरता है ये तुरंत उसे उड़ाकर फेंक देता है ना डायरेक्टर?